अस्सलामुअलैकुम। टोयोटा लैंड क्रूज़र है 2022 मॉडल, जिसे हम कहते हैं LC300। इसमें कंप्लेन है चेक इंजन लाइट ऑन है इसके अंदर। मैं गाड़ी स्टार्ट करता हूँ, ये गाड़ी स्टार्ट हो गई है। ये इग्निशन स्विच ऑन किया हुआ है ताकि इसमें हम इसको चेक कर सकें। चेक इंजन विज़िट योर डीलर का कोड डिस्प्ले में आ रहा है और साथ ही हमारे पास उसकी चेक इंजन लाइट वो भी शो हो रही है। ये आप देख सकते हैं। नई गाड़ी है, 12,000 चली हुई है, लेकिन इसके अंदर ये प्रॉब्लम आई है। तो हम इसको डायग्नोस करते हैं कि क्या मसला है। इसमें लगाते हैं हम लाउंज का स्कैनर, और जिसमें हमें मालूम होता है कि इसमें नॉक सेंसर बैंक 1 का कोड आ रहा है, और इसकी वजह से गाड़ी में नॉकिंग भी थी और हल्की सी मिसिंग भी थी। ये है इसका इंजन, जो कि तकरीबन इसमें V6 इंजन है, ट्विन टर्बो है। और हमने यहाँ पे इंस्पेक्शन करी, विजुअल इंस्पेक्शन करी, तो हमें इसमें यहाँ में इसका जो इंटरकूलर लगा हुआ है, ये इंटरकूलर हमें हटाना पड़ेगा। उसके अलावा हमने इसकी जो ऊपर के तमाम चीज़ें हटानी पड़ेगी, जाके हम उसको ईज़िली इसको रिपेयर कर सकें। इन तमाम चीज़ों को हमने हटा के इसकी जो नीचे हमें वायरिंग मिली वो हमें डैमेज मिली, और वो रेड कटिंग थी, ठीक है। उसकी वजह से जो है ना नॉक सेंसर का कोड आ रहा था। तो आप लोग भी ख्याल किया करें, अब गाड़ी वगैरह जब आप इसी जगह पे लगाएं तो एक दिन में लाजमी स्टार्ट कर दिया करें। तो उसको हमने कंप्लीट रिपेयर कर दिया है, और उसके बाद हमने इसको इंटरकूलर ऊपर की जितनी भी फ़िटिंग थी वो हमने तमाम चीज़ें उसकी फ़िट कर ली है। और मेक श्योर करें कि आप जब चीज़ों को फ़िट करने के बाद इसकी जो वैक्यूम पाइप हो गए, उसके ग्रिप हो गए, उनको अच्छी तरीके से चेक कर लें। ये गाड़ी भी मेरी स्टार्ट हो चुकी है और ये बिल्कुल सुन खड़ी हुई है। और इसके अंदर हम अभी अंदर की तरफ जाके इसके मीटर में देखते हैं, तो हमारे पास जो उसका DTC आ रहा था वो भी क्लियर हो गया है, और उसके साथ साथ कोई भी इसकी माल फंक्शनिंग नहीं आ रही है मीटर में। और मैं इसको दिखाता हूँ आपको। मैं इसमें जो DTC थी वो जो पेंडिंग में और करंट में आ रही थी वो भी इसकी क्लियर हो गई है। हमने उसको क्लियर किया, क्लियर हो गई पहले, जबकि क्लियर नहीं हो रही थी। तो ये था इसका प्रॉब्लम। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।